सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं टोरेक्स ड्रॉप्स। चलिए इस ड्रॉप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप का रेट है 54 रुपये। चलिए इसके कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप में फिनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg तथा क्लोरफेनामाइन मैलेट 2 mg का कंपोजिशन पाया जाता है। दोस्तों यह ड्रॉप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप के यूज के बारे में। इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने छोटे बच्चों में खांसी को ठीक करने के लिए करते हैं। छाती में कफ जम गया हो उसमें इस ड्रॉप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। बच्चों को निमोनिया हो गया हो उसमें इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है। सीने में घरघराहट की आवाज़ आती हो तो भी इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। पुरानी से पुरानी खांसी हो उसको ठीक करने के लिए इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है। सर्दी खांसी से जुड़ी सभी समस्याओं को दूर करने के लिए हम इस ड्रॉप का प्रयोग अपने बच्चों में करते हैं। तो दोस्तों चलिए इस ड्रॉप के डोज के बारे में देख लें। यदि आपका बच्चा 4 से 6 kg के बीच में हो तो उसे इस ड्रॉप को 8 बूंद दिन में 2 से 3 बार दे। बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए इस ड्रॉप के साइड इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं। यदि आपने अपने बच्चे को इस ड्रॉप को दिया हो तो उसमें निम्न साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं। शरीर में कंपन होना, उल्टी होना, दस्त लगना, शरीर पर लाल चकत्ते निकल जाना, कब्ज होना इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस ड्रॉप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस ड्रॉप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते हैं। यदि आपको आपके बच्चे में हृदय रोग की कोई समस्या हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, कम दिखाई देता हो, गुर्दे की बीमारी हो तो इस ड्रॉप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जय हिंद, जय भारत।